नमस्कार जय जगन्नाथ मु शुभ आपण मानक स्वागत जनाऊँ आम चैनल ओडिया कपल ब्लॉग। तो आज सकाल सकाल मु गाधी पाधी सारे तो हजबैंड टिके लेट ऑफिस जाऊँगी एमती तो ऑफिस एक्चुअली जीवा कथा न बट तंकर ऑफिस क्लोज है केबे क्लोज हम भगवान को जना मैंने एबे भी से जाऊँगी तो जेहेतु टिके लेट्रे फेरुँच तो से कहते एक तो छुट्टी दौना माने होम माने घरे रही ही काम करवाटा भल यही टाइम रे तो प्राय ऑफिस छुट्टी दे देले माने तुम जदि घरे रही काम कर देन करवाटा बहुत भल बट यहाँ ऑफिस रे दौना कौन करवा। तो सका सका आज सब गाधुआ पाधुआ सरीगला पूजा भी सरी सारा तो मत लगे कि ब्लॉगटा स्टार्ट करदे। तो एक्चुअली मुझे आज गोटे नुआ रेसिपी आप सहित सेयार करने चाहूँगी जोटा कि आम तो नॉर्मली मेथी पराठा खाती आलू पराठा भी खाती किंतु मेथी आलूर कॉम्बिनेशन पराठा आम के मुझे जानी किए खाई न खाई कि मुझे बनाए बहुत टेस्ट लगे। तो मत लगे कि आज तार रेसिपीटा सेयार करदेवी आप सहित कहीं मेथी पत्र मु 2 दिन तले शाग बनई तो मुझे मेथी पत्र रखी कि नहीं मत या पराठा बनवार अच्छी खाली मेथी पराठा बनवार बट तापर हजबैंड कहले कि मेथी आलूर कॉम्बिनेशन जो पराठाटा बना सहीटा बना तो आज मुझे बनईबी आउ निहाती ट्राए कर बहुत टेस्ट लगे माने गोटे अलग टाइप फ्लेवर आसे माने मेथी फ्लेवर आसो आदर मुझे धनिया पत्र भी ऐड करे तो कौन कौन ऐड करे कौन नहीं मु पूरा वीडियो रे मो प्रोसेस पूरा डिटेल बताई तो आशा करुँची निहाती आपको बहुत भल लगे। तो चलते वीडियो को स्टार्ट करदेवा। तो वीडियो स्टार्ट करने आगे मुझे मैंने पचार रखुची कि आपमि अच्छा आशा करुँची जगन्नाथ कृपारू साई बाबा कृपारू आपने बहुत भलरे थे तो से आशा करुँचे जो भी था जी जो अच्छा बहुत भलरे था। तो चलते आ कथा हबानी वीडियो को स्टार्ट करवा आपको निहाती आज भी पसंद हम मेथी आलूर पराठा। तो चलते वीडियो स्टार्ट करवा। तो चलतु प्रोसेस आरंभ करवा। तो ये सब प्रथम मुझे कौन कौन मुझे बता दूसरी अटा नहीं मेथी पत्र धनिया पत्र अदा को कद्दूकस करके जुआणी नहीं। तो ये मो अटारे गोटे चामच गोटे बड़ चामच तेल दे दूँगी टे लुण दूँ स्वाद अनुसार लुण तापर सब जिनस को मुझे ऐड कर दूँगी। आपण मैंने देखिपे मुझे बारीक बारीक काटी मुझे खाली कंचा लंका देवाई भूली जाइली तो ये आप कंचा लंका भी ऐड करेंगे भल से गोलैकी आम गोटे भल डो प्रिपेयर करदे। तो ये मो आलूर मसालाटा प्रिपेयर करुँची। तो ये मो आलू को सिझे देछि आ सुखा मसाला सब धनिया पाउडर लाल मिर्च पाउडर आ कला मरीच पाउडर जहाँ भी आप मसाला पकई पारे किंतु चाट मसाला आमचूर पाउडर पकाइए जमा भी भूलें। तो ये सब जिन पकईकी आलूर चकटा करदे। तो ये मोर डोटा भी किसी समय 20-25 मिनट रही पूरा सफ्ट हो थे गोटे चामच तेल देके छोट चामच तेल देके आउ थे टे चकुटी देवी ताकि बहुत सफ्ट हो। तो ये मुझे पराठा बनाने पूरा प्रिपेरेसन करदे आपने देखिपे जमती आम बनाती आलू पराठा एक्जाक्ट से भाया ही आमको बनवार अच्छे किसी भी डिफरेंट नहीं। तो सबुठ प्रथम गोटे रुटी टाइप रोटे छोट पूरीटे बनईदेवा तापर जो आम आलूर चकुटाटा करें जमती आलू माने स्टफिंग दिखती आलू पराठा एक्जाक्टली आमको सही टाइप ही स्टफिंग देवाई पड़ो। तापर एमती माने चारि साइड रू आनिक फिलअप करदेवार अच्छे जमती ये मुझे देखुचे आपने देखुए आपने प्राय तो जानी थे जदि आपने इंटरेस्टेड कि मो आलू पराठा भी देखाए ताहले मु निहाती आपण सहित सेयार करी कि आपण मैंने न कहले भी केबे जदि मो आलू पराठा कली तो मु आपण सहित निहाती सेयार करी ये टाइप ही तो आलू पराठा हुए बट टिके से डिफरेंट रुहे आउ किसी ऐड करे। तो ये मु पराठाटा को बेली देछि आ लुहा तावारे बनइबे पराठा बहुत टेस्ट लगे नॉनस्टिक टू भी अधिक। तो जमती आम तेल दिखती से टाइप ही आमको तेल देवार अच्छे मु सोरिष तेल रे आलू पराठा हो मेथी पराठा हो सब मेथी आलूर पराठा जो सोरिष तेल करे किंतु बहुत अत्यधिक तेल दिएनि बस अल्प तेल रे मु टीस्पून यूज करे दी टीस्पून एपटे गोटे टीस्पून सेपटे गोटे टीस्पून माने छोट छोट टीस्पून रे मु ऐड करे तापर केते बढ़िया क्रिस्पी होकर बाहर आपण मैंने देखूँ केते टेस्टी लगे माने बहुत टेस्टी लगे देखूँ तो कितने सुंदर देखा। तापर यार मो फाइनल लुक दूची मुझे पीस पीस कर दिए जेहेतु हस्बैंड को टिफिन देवार अच्छी ना भी एमती टिके माने मोटा रुहे माने यार जो लेयरटा आलू पराठा भी लेयर टी मोटा रुहे आपने जानीपे। तो या मुझे भांगिकी आपको देखेबी गोटे गोटे पूरा मोटा मोटा लेयर हुए बहुत टेस्ट लगे एमती पीस पीस करके छोट छुआ मानक देले भी से बहुत एंजॉय करी खाइबे या सहित केचप सॉस या एमती नॉर्मली भी या चटनी सहित भी खाई पारे आपने देखो
देखु बहुत टेस्ट लगे तो निहाती थे ट्राए करेंगे आ मत जनइबे केमती लगे ठीक अच्छे मैंने देखी नेले ना कि केमती मो मेथी आलूर पराठा बनाऊँगी तो मुझे आशा करूँ निहाती भल लगे कहीं बहुत टेस्टी डिशटा था मु तो खाई सारे बन सारी खाई भी सारे हजबैंड को टिफिन हजबैंड आज टिफिन नहीं जाइए सहीटा तो आपण मानक भी निहाती भल लगी केमती लगिला निहाती मत जन मु तो आपको खुई पारिनी तो निहाती निज घरे आलू मेथी आनिकी पराठा करंतु बहुत टेस्ट लगे बहुत टेस्ट और छुआ मान को देवाई भी जो छुआ मैंने मेथी खाया जमा पसंद करती कि सब छुआ को आलू बहुत पसंद तो से यही टाइप्र भेराइटी टाइप्स अफ करके आम मेथी हो जो कौन से जिनस छुआ मैंने खाती तार गोटे भेराइटी एमती गोटे जिनस आम बन देवा जोटा कि छुआ मैंने बहुत खुशी रे खाइबे तो बहुत बड़ मैंने भी बहुत नटखट था जो मैंने कि बड़ मैंने भी खाती तो यही टाइप्र बना कि देवे से निहाती खाइबे तो निहाती दिने बनइबे आ मत कमेंट सेक्शन में आसिक निहाती जनइबे कि आपण मानकर मेथी आलू पराठा केमती लगिला आदि बन की फोटो पठाइबा चाहूँगी तो मत मो इंस्टाग्राम आईडी को निहाती फॉलो करेंगे मो तले डिस्क्रिप्शन बॉक्स रे मोर इंस्टाग्राम आईडी पकईदेवी जो थी कि आम पर्सनाली भी कथा पार तो चलते आज ब्लॉग को मुझे एंड करुच्ची आशा करुच्ची आपण मैंने बहुत सेफ्टी रे थे हाथ को सब सफा रखुवे हाथ को बार बार फेस रे टच करें बहुत क्लीन रे तो बहुत जल्दी आम कोरोना दायरू रक्षा पाई तो मुझे देखा आउ गोटे ब्लॉग सहित रही बाय बाय।